નમસ્કાર શિક્ષક મિત્રો તથા વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ હાર્દિક સ્વાગત કરું છું આજે તમારા માટે લઈને આવી ગયા છે દ્વિતીય પેપર સોલ્યુશન મિત્રો આ વિડિયોની અંદર આપણે પેપરના તમામ પ્રશ્નોનું સોલ્યુશન જોવાના છે જેથી કરીને તમે છેલ્લે કોમેન્ટ કરી શકો કે તમારા કેટલા માર્ક્સ આવ્યા જો મિત્રો તમે પહેલી જ વખત આ ચેનલ પર આવ્યા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરજો અને બે લાયકન જરૂરથી પ્રેસ કરશો જેથી આનારા તમામ ધોરણના અને તમામ વિષયના પેપરના સોલ્યુશનની નોટિફિકેશન તમને મળતી રહે આ સાથે આ ચેનલ પર કેટલાક મજાના બાળબીને ગીત સ્કૂલની અવનવી પ્રવૃત્તિઓ એક્ટિવિટીઝ અને સાથે વાર્તાઓ અને બીજા ઘણા બધા મજાના વિડીયો મૂકેલા છે જે આપ નિહાળશો તો મિત્રો આ વિડીયોને તમારા તમામ કોન્ટેક્ટ અને તમારા તમામ ગ્રુપમાં ફોરવર્ડ કરશો જેથી દરેકને આ વિડીયોના લાભ મળી રહે ધન્યવાદ નમસ્કાર મિત્રો તારીખ સોળ ચાર બે વાર મંગળવાર ધોરણ સાત વિષય હિન્દીના પેપરનું સોલ્યુશન જોઈશું પ્રશ્ન નંબર એક ઓર નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર ટૂંક મેં દીજીએ पहलू नरेंद्र बड़ा होकर किस नाम से प्रसिद्ध हुआ तो स्वामी विवेकानंद बीजू अल्पाहार के समय कौन नहीं दिखाई दे रहा था तो अल्पाहार के समय क्रिकेट टीम के कप्तान नहीं दिखाई दे रहे थे त्रीजू पहली स्त्री अपने बेटे की प्रशंसा कैसे की तो आप प्रश्नों का जवाब अपने नीचे जुईसूँ तमाम प्रश्नों का जवाब तो पहली स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा कैसे की तो पहली स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा लाखों में एक है उन उसका कंठ बहुत मधुर है वह बहुत अच्छा गाता है उसके गीत को सुनकर कोयल और मैना भी चुप हो जाते हैं लोग चा, बड़े चाव से उसका गीत सुनते हैं भगवान उसको मे, सबको मेरे जैसा बेटा दे इस प्रकार पहली स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा की बीजू <coughs> दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में क्या कहा तो दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में कहा कि उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता वह बहुत ही शक्तिशाली है वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है वह आधुनिक युद्ध का भीम है इस प्रकार दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा की एना जो कलाम ने ईमेल से हमें क्या सीख दी तो डॉक्टर कलाम कहते हैं कि हम सरकार चुनने के लिए मतदान कर करने के करके निश्चित न हो जाए हम ऐसा न सोचें कि अब हमारी जिम्मेदारी चुनी हुई सरकार उठाएगी हमारे सारे काम सरकार करेगी हम रही कागज़ भी कूड़ेदान में डालने की तकलीफ नहीं उठाए उठानी है सामाजिक समस्याओं के बारे में भी नहीं हम अपना स्वार्थ ही देखते हैं बाहर से दहेज का विरोध कर चुपके से दहेज ले लेना बहुत ही गलत बात है इस प्रकार ईमेल से डॉक्टर कलाम ने हमें सच्चे नागरिक के रूप में अपनी जिम्मेदारी निभाने की सीख दी है दूसरे देशों में लोग स्वच्छता के प्रति कैसे जागरूक है तो दूसरे देशों में लोग स्वच्छता को बहुत महत्व देते हैं वे सैकड़ों सड़कों पर ठुकते नहीं कागज के टुकड़े यहाँ वहाँ न फेंकते कूड़ेदान में डालते हैं सिगेंट के टुकड़े सड़क पर नहीं फेंकते कुत्तों के मालिक अपने कुत्तों को सड़क गंदी न करने देते हैं तब समुद्र तट पर लोग खाली नारियल इधर उधर नहीं डालते ये वे ये अपने रेलवे स्टेशन को साफ सुथरा रखते हैं इस प्रकार दूसरे देशों के लोग स्वच्छता के प्रति बहुत जागरूक है कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास क्यों नहीं गए तो महाराज जी ने मालव जी के पिताजी शिवाजी की सेना में सिपाही थे युद्ध में लड़ते हुए उनकी मौत हो गई थी मानव जी मानते थे कि जिस वीर सैनिक की सैनिक ने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण दिए उसके परिवार की चिंता करना शिवाजी का कर्तव्य था यही सोचकर कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास नहीं गए एनापचीनो जे प्रश्न छे ए छे शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद क्या करना क्या करना चाहते थे तो शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद उसे मृत्युदंड से मुक्त कर नपनी सेना में भर्ती करना चाहते थे तो एनापची बीजा प्रश्न छे बेटी दुनिया को कैसे समझाती है और मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या हो सकता है बे प्रश्न छे और एनापची छे बीजो प्रश्न नंबर 2 नीचे दी गई काव्य पंक्ति का भावार्थ लिखिए तो आज तरह तरह अपने यह जो कि बेटी दुनिया को कैसे समझाना चाहती है तो बेटी मेहनत कर पढ़ाई करनी कर, कर, करेगी और अपने बुद्धि का विकास करेगी यह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझाना चाहती है त्रीजू तो मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या हो सकता है तो मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो धरती पर पापों को बढ़ने से रोका जा सकता है दुनिया में बढ़ने वाली पशुता कम हो सकती है इस प्रकार मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो दुनिया को बदला जा सकता ही पढ़ूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूंगी अपने गाँव पाँव पर चलकर दुनिया को रोकूंगी दुनिया को देखूंगी दुनिया को समझूंगी तो भावर धैनो ये था कि मैं पढ़ूंगी लिखूंगी और मेहनत कर आगे बढ़ूंगी मैं आत्मनिर्भर बनूंगी पढ़ लिख कर दुनिया में दुनिया के व्यवहारों को देखूंगी और समझूंगी ओके okay, प्रश्न नंबर तर दो में से कोई एक अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए तो अहानी आप बने कहानी ने विद्यार्थी मौलिक विचारों ने आधार कहानी पूरी करके प्रश्न नंबर चार दिए गए दो विषय पर कोई एक विषय पर पत्र लेखन लिखी आम पर विद्यार्थी पोता विचारों द्वारा पत्र लेखन कर प्रश्न नंबर पांच दिए गए शब्दों का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए तो पहलू से लड़का खेल रहा है तो लड़की खेल रही है हिरण जल पी रहा है तो हिरनी जल पी रही है त्रीजो घोड़ी दौड़ घोड़ी रह, दौड़ रही थी तो घोड़ा दौड़ रहा था चौथों मैंने, तो, मैंने मोर की गर्दन मरोड़ दी तो मोरनी जी कैसों करो मोरनी मैंने मोरनी की गंद गर्दन मरोड़ दी पाँचवा हमारे गांव में हाथी आया था तो हाथी जी के शो से हाथी ने हमारे गांव में हाथनी आई थी चट्टू जंगल में शेर दहाड़ रहा है तो जंगल में शेरनी दहाड़ रही है चट्टू विशेषण छाटकर वर्ग भेद कीजिए तो वाव से विशेषण पहला पचास ग्राम बीजा में लड़के दो मीटर तीजा में व चौथ पांच में बहुत आ रहे थे विशेषण अवश्य प्रश्न नंबर सात निम्नलिखित वाक्यों में से जिस शब्द के क्रिया के काल का पता चलता हो उस शब्द को रेखांकित करके उसका काल बताइए पहलू आज स्कूल में छुट्टी है वर्तमान काल बीजू हेमंत ने पत्र लिखा भूतकाल हम पहले सूरत में रहते थे भूतकाल मैं शिक्षक बनूंगा भविष्य काल अब्दुल कल आएगा भविष्य काल ओके नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ नीचे दिए गए परिचित का मातृभाषा में अनुवाद करके लिखिए पुत्र जिस प्रकार तुम अपनी माता के दुख के दुख दुख से दुखी होकर व्याकुल हो रहे हो उसी प्रकार मैं ऐसी चिंता में रहता हूँ कि किस प्रकार भारत माता का दुख दूर करो रात दिवस हूँ चिंता में रहू कि क्या प्रकार हूँ भारत माता दुख दूर महाराज महाराजिया शरीर आपका महाराज शरीर तमारू छे, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ हूँ प्रतिज्ञा करू छू कि जब, जब तक इस शरीर में जाने है मैं कभी मातृभूमि की सेवा से पीछे जब ज्यादी आ शरीर में जा जीव है त्याँ सुधी हूँ मतृभूमि सेवा पीछे हट नहीं करूँ प्रश्न नंबर नौ दिए गए काव्य को पढ़कर उनके आधार पर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो अ कविता आप आधार है, अपने नीचे प्रश्नों जवाब आपना है तारा प्रश्नों ने जवाब कौन अपना जल नहीं पीता तो नदियाँ कौन कभी अपने फल को नहीं खाता तो वृक्ष थी जो सच्चे इंसान के लिए क्या समान है तो सच्चे इंसान के लिए क्या समान है तो सच्चे इंसान के लिए सोना चांदी रोसी रोटी बासी हो तो अने महल मिले बहुत सुखकारी मिले ये सब उसके लिए चाहे कुटिया मिले खाली प्रेम और संतोष भाव से वो सब कुछ स्वीकार करता है वही सच्चा इंसान है कोई चाहे गुणगान करे निंदा करे चिंता न करे मान अपमान करे तो वो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता सच्चे इंसान के लिए सब समान है चौथो मान शब्द का विलोप शब्द अपमान इस काव्य को सही शीर्षक दीजिए सच्चा इंसान नीचे दिए गए शब्दों के आधार पर कोई दो चुटकुले का निर्माण कीजिए तो मालिक और नौकर और लड़का और लड़की के पिता तो आना आधारित चुटकुला विद्यार्थी पुता मौलिक विचार आधारित बना चलो प्रश्न नंबर अगर मु जीशु पहलो प्रश्न है उपरोक्त भावपत्र किस दुकान का है तो पंडित दीनदयाल उपभोक्ता भंडार दुकान का है आपको चीनी कितने मिलेगी तो हमें चीनी तीन सौ पचास ग्राम मिलेगी चीनी की कीमत कितनी है तो चीनी की कीमत तेरह पॉइंट पचास रुपये है आपको चावल कितना मिलेगा और कितने रुपए होगी तो हमें चावल छः पॉइंट पाँच किलोग्राम मिलेगा और रुपये कितने हो गए तो एक किलोग्राम के साथ रुपया तो छः पॉइंट पाँच साथ पिस्तालीस पॉइंट पचास रुपये हो गए हमें क्यों आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए क्योंकि हमारे शरीर में आयोडीन की जो कमी होती है वो आयोडीन युक्त नमक खाने से पूरी हो जाएगी छठों मिट्टी के तेल का हम क्या उपयोग करते हैं तो मिट्टी के तेल का हम चूल्हा जलाते हैं और लालटेन में उपयोग करते हैं प्रश्न नंबर 12 नीचे दिए गए समय पत्रक सारणी को देखकर उत्तर लिखिए एक समय पत्रक આપ્યુ છે એનાાધર પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે પેલું ય સમય સારણી કિસ બસ ડેપો કી હે તો રાધનપુર બસ ડેપો કી હે काले રંગ સે લખી રૂટ કા ક્યા મતલબ હે તો काले રંગ સે લખી રૂટ કા મતલબ હે લોકલ બસ હે નેક્સ્ટ લાલ રંગ સે લખી રૂટ કા ક્યા મતલબ હે તો લાલ રંગ સે લખી રૂટ કા મતલબ હે એક્સપ્રેસ બસ के है चौथों तो प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर कहाँ कहाँ से बस लगेगी तो प्लेटफॉर्म नंबर पाँच कहाँ से बस लगेगी मेहसाणा अंग की ओर जाएगी राधनपुर मोड़ासा ये सब बस लगेगी एक्स्ट्रा बस कब जाएगी तो हर पूनम के दिन एक्स्ट्रा बसें जाएगी जूनागढ़ दियोदर बस कितने बजे राधनपुर से निकलेगी तो जूनागढ़ दियोदर बस पांच तीस मिनट पर राधनपुर से निकलेगी धन्यवाद जो मित्रों विडियो गमे तो वीडियो लाइक कर दो कमेंट कर दो नया चैनल ने जरूर थी सब्सक्राइब कर जी थी तमाम वीडियो ना नोटिफिकेशन तमने मड़ी रहे आभार